गाइस आपको पता है इस गर्मी में गाड़ी में सबसे जरूरी क्या होता है? एसी, जो कि मेरे गाड़ी का हमेशा खराब हो जाता था। लेकिन जब से मैं इस्लामाबाद ऑटो वर्कशॉप से सही कराने लगी, मेरा एसी कभी खराब ही नहीं होता। तो आज वो देखते हैं ये लोग एसी कैसे बनाते हैं, क्या ऐसी चीजें करते हैं जो अलग होता है सबसे। हाय। हाय। तो मेरी गाड़ी की एसी बार बार खराब हो जाती थी, मैं आपको बताई थी, बट जब से आप यहाँ से बनवाने लगी खराब ही नहीं होती है। क्या मैडम करते हो आप ऐसा इसमें? मैडम बात यह है कि हम ओरिजिनल हनीवेल की गैस यूज़ करते हैं जो यूएसए मेड है, हाँ हाँ। और ओरिजिनल पार्ट्स यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से आपका एसी तो गाइस सक्सेसफुल सुना रहता है। आप लोगों ने, सारी चीजें ओरिजिनल है। तो अगर आप लोगों की भी एसी बहुत ज्यादा खराब हो रही है गर्मी में, तो यहाँ पे आओ, क्योंकि यहाँ पे सारी चीजें ओरिजिनल होती है और प्राइस भी बहुत रीजनेबल है।